फिर एक चीज मुझे बहुत इसका अच्छा लगा, यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट वाला है ये जो है पुशअप बटन है। जैसे नार्जो 30 और अदर सेटों में क्या है कि यहाँ पे जो अंदर रहता है तो हरदम टच करने पर तुरंत फिंगरप्रिंट जो है काम करना स्टार्ट कर देता है, जिससे जो है मोबाइल लॉक हो जाता है बार बार हाथ डालने पे। तो यहाँ पे ऐसे टच करने पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब तक आप इसे देखिए काफी उभरा हुआ है, दिखाई दे रहा कुछ बाहर की तरह उभरा है। जब तक आप इसे प्रेस नहीं करेंगे तब तक खुलेगा नहीं, ठीक है। जैसे ही सपोज दैट मैं इस उंगली में फिंगरप्रिंट नहीं लगाया हूँ तो यहाँ से लॉक नहीं खुलेगा। जैसे ही इसको लगाऊंगा देखिए लॉक खुल गया। तो काफी इजी वे है। इसमें भी मैं अंगूठे में भी लगाया हूँ इसे, तो ये भी लॉक खुल गया। या फिर इस फिंगर में भी, तो यहाँ से जैसे क्लिक करूंगा, ठीक है। ये दोनों फिंगर जो है आपका ये वाला 2 फिंगर है सेट किया है। अब जो है इसका साउंड मैं टेस्ट करता हूँ। साउंड भी काफी जबरदस्त है। इसका 2 स्पीकर है, एक यहाँ पे और एक पीछे, आगे पीछे दोनों दिया है। तो चलिए साउंड स्पीकर मैं इसका जो है साउंड चेक करता हूँ कैसा है आपका इसका म्यूजिक। ठीक है, आपको करना क्या है, लिखना है आपको सेल इंडियन। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको करना क्या है, लिखना है SHAILIND, फिर आपको सर्च कर देना है। ऊपर आएगा सेल इंडियन का चैनल, इसको आप क्या करना है, आपको सब्सक्राइब कर देना है। तो चलिए मैं इसका दिखाता हूँ कैसा इसका साउंड क्वालिटी है। तो साउंड में भाई साहब कतई जा रहा है। ये जो मेला है आपका, मतलब जो दिखाई दे रहा है वीडियो, संगम माघ मेला, जिसे अर्ध कुंभ कहते हैं। ऐसे लग रहा है जैसे कोई मिनी थिएटर में बज रहा हो।